हेलो एवरीवन। सूजी का हलवा बनाने के लिए 1/3 कटोरी सूजी लेकर के हल्का भूरा होने तक पकाइए। ले लेंगे पैन, ऐड कर देंगे 4 चम्मच घी। ड्राई फ्रूट्स तलकर निकाल लें। ऐड कर दें रोस्टेड सूजी। 2 मिनट बाद ऐड कर दीजिए 1 चम्मच दूध की मलाई। मिक्स कीजिए। ऐड कीजिए इलायची पाउडर, फ्राई ड्राई फ्रूट्स, किशमिश और मिक्स कर लीजिए। ऐड कर देंगे 2.5 गिलास पानी। सूजी फूलती जाएगी, पानी एब्जॉर्ब होता जाएगा। ऐड कर देंगे इसमें क्रश किया हुआ नारियल, आधा कटोरी चीनी। अच्छे से मिक्स करते हुए पका लीजिए। तैयार है सूजी का हलवा। खाइए और मज़े कीजिए।